तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि आप अपने जियो फ़ोन के मदद से कैसे अपने नाम का रिंगटोन बहुत इजीली बना सकते हैं। तो दोस्तों बहुत से लोगों के प्रॉब्लम आ रहा था कि वो अपने नाम से जियो फ़ोन में रिंगटोन तो बना रहे थे, लेकिन दोस्तों डाउनलोड नहीं हो पा रहा था। तो मैंने इसके लिए एक सोल्यूशन निकाला कि आप कैसे अपने नाम का रिंगटोन जियो फ़ोन में बना सकते हैं और उसे इजीली डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो बहुत लोग कह रहे थे जल्दी बताओ, इसलिए मैंने दोस्तों यहाँ पर आपके लिए ऑप्शन लगाया कि आप कैसे डाउनलोड कर सकते हैं अपने नाम का जियो फ़ोन में रिंगटोन और इजीली बना भी सकते हैं। तो आज मैं आपको उसी के बारे में पूरा डिटेल से बताने वाला हूँ। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा, क्योंकि यदि आप इसमें एक भी पॉइंट मिस करते हैं तो आपका जो जियो फ़ोन में डाउनलोड करने का जो सपना है वो नहीं हो पाएगा, पूरा हो पाएगा। तो प्लीज़ इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। तो मेरा नाम अजय कुमार है और आप सभी का फिर से स्वागत है एक नई वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं। तो वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको यह बताना चाहता हूँ, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे आपको एक रेड कलर का सब्सक्राइब बटन मिलेगा, उसे क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में बेल का आइकन आएगा उसे भी दबा दीजिए, ताकि जैसे कोई नई वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन आपको इंस्टेंट मिल जाए और आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देख सकें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों आप अपने मोबाइल में रिंगटोन बनाना चाहते हैं अपने नाम का, तो कैसे बना सकते हैं। तो दोस्तों मुझे बहुत से लोगों का कमेंट आ रहे थे कि भाई बताओ ये कैसे हो सकता है कि हम अपने नाम का रिंगटोन जियो फ़ोन में आसानी से बना सकते हैं। लेकिन दोस्तों बहुत से लोगों को प्रॉब्लम आ रहा था कि हम अपने नाम में जो रिंगटोन बना लेते हैं लेकिन डाउनलोड नहीं हो पाता है, तो हम कैसे उसे डाउनलोड करेंगे और अपने मोबाइल में सेट करेंगे। तो दोस्तों आज मैं वही बताने वाला हूँ कि आप कैसे अपने नाम का जियो फ़ोन में रिंगटोन बड़ी आसानी से बना सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको जाना होगा, आपके जो मेन्यू होता है उसमें जाना होगा। यहाँ पर जाने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलता है ब्राउज़र का। यहाँ पर जाकर दोस्तों आपको सिंपली सर्च करना है एक वेबसाइट के नाम। दोस्तों ये आप ऑनलाइन थ्रू कर सकते हैं, यदि आप ऐसे करेंगे तो आपका नहीं हो सकता ऑफलाइन। तो यहाँ पर जाने के बाद आपको सर्च करना है सिंपली web.in। चलिए हम यहाँ पर web.in सर्च कर लेते हैं। तो दोस्तों जैसे आप web.in सर्च करेंगे उसके नीचे दोस्तों देखिए आपके सामने इस तरह से एक वेबसाइट आ जाएगा, लाइक web.in डाउनलोड MP3 सॉन्ग एंड HD वीडियो। तो यहाँ से दोस्तों आप सिंपली डाउनलोड कर सकते हैं अपने नाम का कॉलर ट्यून। दोस्तों यहाँ पर सिंपली आपको क्लिक करना होगा। यहाँ पर क्लिक करें दोस्तों तो यहाँ पर थोड़ा टाइम लगेगा, क्योंकि दोस्तों आपका नेट जैसा होगा वैसा ही स्पीड चलेगा। तो देख सकते हैं मेरा नेट थोड़ा फास्ट हो गया, क्योंकि दोस्तों मैंने रिचार्ज कर लिया है एयरटेल में। ठीक है, यहाँ पर जाने के बाद आपको सर्च करना है जो भी आपका नाम हो, यहाँ पर सिंपली सर्च कर लेना। तो चलिए मैं अपना अजय कुमार यहाँ पर सर्च कर लेता हूँ, उसके बाद आपको बताता हूँ। दोस्तों जैसे आप अपना नाम सर्च कर लेंगे, लिख लेंगे, उसके बाद आपको दोस्तों सिंपली दोस्तों यहाँ पर देखिए सर्च का ऑप्शन मिलता है। ठीक है, इस पर हम डन पर क्लिक कर देंगे। डन पर क्लिक करने के बाद आपको सिंपली यहाँ पर नीचे देखिए सर्च का ऑप्शन मिलता है। ठीक है, डन हम क्लिक कर दिए। अब देखिए सर्च का ऑप्शन मिलता है, इस पर हम क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करें दोस्तों यहाँ पर थोड़ा सा टाइम लगेगा, उसके बाद आपका जो प्रक्रिया है पूरा हो जाएगा। तो दोस्तों देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरा यहाँ पर नाम आ चुका है, मिस्टर अजय कुमार आइसलैंड पिकअप योर द फोन सेइंग कह रहा है। ठीक है, इस तरह से आप देखते हैं मिस्टर अजय कुमार गुप्ता योर फोन इज रिंगिंग सेइंग। इस तरह से आप जो भी दोस्तों डाउनलोड करना चाहते हैं, नीचे आपको फाइल भी दिखेगा, आप जो भी फाइल डाउनलोड करना चाहते हैं सिंपली इस पर क्लिक कर डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए हम नीचे और स्क्रॉल करते हैं, कितना आ सकते हैं। देखिए मिस्टर अजय कुमार यू हैव एन इम्पोर्टेंट कॉल सेइंग। चलिए हम इससे डाउनलोड करते हैं क्योंकि मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। इस पर क्लिक करेंगे और दोस्तों यहाँ पर आपको जैसे ही क्लिक करेंगे आपको नेक्स्ट वेबसाइट पर, मतलब नेक्स्ट जो पेज है उस पर ट्रांसफ़र कर देगा। उसके बाद सिंपली थोड़ा सा वेट करना है, क्योंकि यहाँ पर नेट स्लो होगा तो आपका टाइम लगेगा। उसके बाद आपको सिंपली नीचे की ओर स्क्रॉल करना है। तो चलिए हम नीचे की ओर स्क्रॉल करते हैं। ठीक है, देखिए यहाँ पर स्क्रॉल करेंगे, जैसे स्क्रॉल करेंगे यहाँ पर देखिए आपको मिल जाएगा फाइल का फ्री डाउनलोड मिस्टर अजय कुमार यू हैव एन इंपॉर्टेंट कॉल सेइंग। ठीक है, इसको देखिए दोस्तों ऊपर में आपको रेड कलर दिख रहा है, डाउनलोड फाइल 354 KB का है। ठीक है, इस पर हम सिंपली क्लिक कर देंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे आपका जो फाइल है डाउनलोड हो जाएगा। चलिए आपको हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए। वीडियो से तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों भी, ताकि उनको भी पता चल सके, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मैं इसी तरह के आपके वीडियो लाता रहता हूँ। तो तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।